বিমান বাংলাদেশ এয়ারলাইন্সকে। বোয়িং তাদের সর্বশেষ মডেল 787-10 ড্রিমলাইনটির প্রস্তাব করেছে। বিমানের ব্যবস্থাপনা পরিচালক শফিউল আজিম জানিয়েছেন, বোয়িং সম্প্রতি এই বিষয়ে বিমান अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माई चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्पेन है, आप देख रहे हैं स्पेन रिएक्शंस। यहाँ पे जी अमेरिकन कंपनी की जानिब से बांग्लादेश विमान एयरलाइन को बहुत अहम किस्म की ऑफर है जो दी गई है। इससे पहले बांग्लादेश ने जी एयरबस जो जेट है वो हासिल किया। अब बांग्लादेश को अमेरिकन कंपनी की जानिब से बोइंग का लेटेस्ट मॉडल जो है देने की पेशकश की गई है। अब चूंकि बांग्लादेश की विमान एयरलाइन में जेट्स की काफ़ी कमी जो है वो नज़र आ रही है, इसलिए बांग्लादेश गवर्नमेंट की जानिब से इस चीज़ को डिसाइड किया गया है कि इसमें मज़ीद क्राफ्ट को ऐड करके इसको मज़ीद जो है वसत दी जाएगी। बांग्लादेश की जो एयरलाइन है उसको ज़्यादा से ज़्यादा डेस्टिनेशन तक लेके जाया जाएगा। तो इसी मकसद के लिए अब बांग्लादेश इस कंपनी को हाँ बोलने जा रहा है। बहुत जल्द बोइंग का लेटेस्ट मॉडल बांग्लादेश में आने वाला है, बहुत अहम किस्म की न्यूज़ है। वेल, अभी मैं आप लोगों से ये रिपोर्ट शेयर करूँगी। इससे पहले जी बांग्लादेश का जो यूके के साथ मुआहदा है जिसमें यूके बाकायदा बांग्लादेश में बांग्लादेश की जो एयरलाइन है उसको मज़ीद एडवांस करने के लिए जॉइंटली जो काम है वो करना चाहता है, तो इस पे जी मुआहदे पे दस्तखत भी हो चुके हैं। लेकिन अब जो है एक नई न्यूज़ निकल के सामने आ गई है। अभी ये रिपोर्ट आप लोगों से देखेंगी, रिपोर्ट आप लोगों ने पूरी देखनी है। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जी लाजमी लाइक कर दिया करें। आप लोग वीडियो लाइक करते हैं तो उसे में पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। अस्सलामु अलैकुम प्रिय दर्शक, स्वागत জানাচ্ছি আমাদের ভিডিওতে যুক্ত হওয়ার জন্য। এবার আমেরিকান কোম্পানি বোয়িংয়ের সর্বশেষ 787-10 ড্রিমলাইন দেওয়ার প্রস্তাব দিয়েছে বিমান বাংলাদেশকে। এয়ারবাসের পর এবার আমেরিকান কোম্পানি বোয়িং তাদের উড়োজাহাজ দেওয়ার প্রস্তাব দিয়েছে বিমান বাংলাদেশ এয়ারলাইন্সকে। বোয়িং তাদের সর্বশেষ মডেল 787-10 ড্রিমলাইনটির প্রস্তাব করেছে। বিমানের ব্যবস্থাপনা পরিচালক শফিউল আজিম জানিয়েছেন, বোয়িং সম্প্রতি এই বিষয়ে বিমানের চেয়ারম্যানকে চিঠি দিয়েছে আর যেটি বোর্ড সভায় আলোচনা হবে। বোয়িংয়ের সঙ্গে আমাদের একটি পার্টনারশিপ রয়েছে, তারা আমাদের বাজারে আসা নতুন মডেল অফার করে থাকে, এ কারণেই তারা তাদের সর্বশেষ মডেলটি আমাদের অফার করেছে। আমাদের বহরে ইতিমধ্যেই তাদের 787-9 মডেলের যাত্রীবাহী বিমান রয়েছে। এর আগে বিমান বাংলাদেশ বোর্ড দুটি কার্গো এবং আটটি যাত্রীবাহী বিমানসহ এয়ারবাসের মোট 10টি ওয়াইড বডি বিমান কেনার প্রাথমিক সিদ্ধান্ত নেয়। প্রধানমন্ত্রীর লন্ডন সফরের সময় এয়ারবাসের বিমান ক্রয় নিয়ে যুক্তরাজ্য সরকার ও বাংলাদেশের মধ্যে একটি চুক্তি স্বাক্ষরিত হয়েছে। বর্তমানে বিমানের বহরে 21টি উড়োজাহাজ রয়েছে, যার বেশিরভাগই বোয়িং থেকে নেওয়া। বিমান বাংলাদেশের বহরে এয়ারবাসের কোনো উড়োজাহাজ নেই। 787-10 ড্রিমলাইনটি 787 বোয়িং সিরিজের সর্বশেষ মডেল। বিমান বাংলাদেশ এয়ারলাইন্সের এখন মোট উড়োজাহাজ রয়েছে 21টি, এর মধ্যে 16টি বোয়িংয়ের এবং 5টি কানাডার ড্যাশ 8 উড়োজাহাজ। অতীতে কখনো এত সংখ্যক এবং নতুন প্রজন্মের উড়োজাহাজ বিমানের বহরে ছিল না। বিমান সূত্র জানিয়েছে, 2008 সালে বোয়িংয়ের সঙ্গে চুক্তির পরিপ্রেক্ষিতে 2011 সাল থেকে উড়োজাহাজগুলো আসা শুরু করে। 2021 সাল পর্যন্ত মোট 14টি উড়োজাহাজ কেনা হয় বোয়িং থেকে। এছাড়াও 2019 সালে আরও দুটি ভাড়ায় আনা হয়েছে। এর বাইরে স্বল্প দূরত্বের গন্তব্যে ফ্লাইট পরিচালনার জন্য 4টি ড্যাশ 8 কেনা হয় এবং 1টি ভাড়ায় আনা হয়। বাংলাদেশ এয়ারলাইন্স পাইলট অ্যাসোসিয়েশনের সাবেক সভাপতি ক্যাপ্টেন এস এম হেলাল জানিয়েছেন, বর্তমানে বিমানের বহরে বেশিরভাগ উড়োজাহাজ বোয়িং কোম্পানির, নতুন করে অন্য কোম্পানির উড়োজাহাজ কেনা
সাশ্রয়ী মনে হলেও এগুলো রক্ষণাবেক্ষণ ও পরিচালন ব্যয় বিবেচনায় নিলে তা বিমানের জন্য লাভজনক হবে না। তবে এয়ারবাসের প্রস্তাবের কারণে বোয়িং এর সঙ্গে দরকষাকষির সুযোগ বাড়বে। ओके जी, ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। यहाँ पे आप लोगों ने देखी है कि शेख हसीना को अमेरिका की ये कंपनी जो है उन्होंने बकायदा ऑफर पेश की है, जिसमें जी बांग्लादेश को बोइंग का लेटेस्ट वर्जन जो है देने का कहा गया है। अब बांग्लादेश की जानिब से सिर्फ एक मीटिंग के बाद इसको यस करना है, क्योंकि ऑलरेडी बांग्लादेश विमान एयरलाइन में जो न्यू जेट्स हैं उनको ऐड ऑन कर रहा है, और ऑलरेडी बांग्लादेश की जो डील है वो यूके के साथ भी साइन हो चुकी है। बांग्लादेश की जो एयरलाइन है उसको एडवांस करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए यूके की कंपनी की जानिब से बांग्लादेश के साथ जो डील है वो साइन की गई है, जिससे ना सिर्फ उस कंपनी को फ़ायदा होगा बल्कि बांग्लादेश की जो कंपनी है, बांग्लादेश की जो एयरलाइन है, इसमें काफ़ी जो है बेहतरी नज़र आएगी। वेल, यहाँ पे अब नए जेट्स चूँकि बांग्लादेश की एयरलाइन में ऐड होंगे, तो उससे ना सिर्फ बांग्लादेश की एयरलाइन में बेहतरी आएगी बल्कि इससे बांग्लादेश के जो प्रॉफिट गेंस हैं वो भी इंक्रीज हो जाएंगे। बांग्लादेश की जो जेट्स हैं उसमें काफ़ी सारे जेट्स हैं जो कि पुराने हो चुके हैं और उनको रीन्यू करने की ज़रूरत है। सो यही वजह है कि अब बांग्लादेश अपनी विमान एयरलाइन में मज़ीद एयरक्राफ्ट ऐड करने जा रही है। वेल, लेट्स सी आगे क्या होता है। कोई भी मज़ीद अपडेट होगी आप लोगों से शेयर करेंगे। वीडियो को जी आप लोगों ने लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने, उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप का ग्रुप है, वहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। आई विश यू गाइस टिल देन, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।